एक गांव में रामू किसान रहता था। हर रोज वो अपने खेत में जाता, आसमान की ओर देखता और बोलता, अरे बादल भैया, आज तो बरस जाओ ना, फसल प्यासी है। पर बादल रोज आते जाते बस हंसते रहते। अरे रामू, आज नहीं, कल बरसेंगे। रामू ने सोचा, अब तो बादल को मनाना पड़ेगा। वो अपने खेत में ढोल बजाने लगा, भजन गाने लगा, यहां तक कि नाचने भी लगा। गांव वाले बोले, रामू पागल हो गया। पर तभी बादल सच में मुस्कुराया और झमाझम बरसने लगा। रामू ने हाथ फैलाए, आसमान की तरफ देखा और बोला, देखा, मेहनत और भरोसे से बादल भी मान जाते हैं। फिर कैमरे की तरफ देखकर मुस्कुराया, अब तुम भी लाइक सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो अगली बार